ये बच्चों के लिए जानवरों की यानी कि एनिमल की पिक्चर्स हैं। ये जानवर है। ये क्या है? हाँ, ये बियर है, बियर। ये बियर। ये क्या है? बियर। भालू भी ये बोलते दोनों हैं। बच्चों क्या है? अरे बियर को भालू भी बोलते हैं। और बच्चों अब हम आगे चलते हैं। कैमल के पास। हाँ, ये आया कैमल। इसको सी फॉर कैमल। डेजर्ट, इसको रेगिस्तान का जहाज भी कहते हैं। अरे अभियान रेगिस्तान बोल रेगिस्तान का जहाज भी बोलते हैं। अब हम अपने घरों के अब शुरू स्टार्ट कर अपने घरों के पास वहाँ तुमको मिलती है कैट। कैट कैट माने कैट कैट माने बिल्ली बिल्ली हाँ। बिल्ला ओबामा बिल्ला। ये बिल्ली लोगों के घरों में जाके उसके दूध पी जाती है। अंदर जाती है हाँ, और ये क्या खाती है? और ये खाती है चूहा चूहा खाती खा है जाती है। और दूध भी पीती है। बच्चों अब जू की तरफ चलते हैं। जू में तुमने देखा होगा चिंपैंजी। चिंपांजी ये कहाँ मिलता है? जंगलों में मिलता है। ये बड़ा शरारती होता है और ये पेड़ों पे बड़ी ऊंची ऊंची छलांगे मारता है। छलांगे भी मारता है। अब चलते हैं फिर घरों के आसपास। वहाँ हमें मिलता है डॉगी। डॉगी मिलता है। यानी कुत्ता। डॉगी माने कुत्ता।